माता जी के पास और हमने लिया माता जी से आशीर्वाद। आज अम्मा चलें घूमने। का लाई तोरे बिना का खाबू? कुछ नहीं भाई, कुछ तो समोसा ले आई, नहीं कुछ न खाबू नहीं नहीं, कुछ तो ले आई ना। नहीं नहीं हाँ अम्मा नहीं, प्यारी अम्मा है। हम कुछ न मांगेंगे, कुछ न खाबू? नहीं ठीक है। हम कुछ नहीं खाई।